तो इन्हें तो आप जानते ही होंगे जिनकी हर कोई ले रहा है क्या खबर। तो आइए हम भी डालते हैं कहना क्या चाह रहे हैं भाई आप? नजर। तो नाम है इनका कुल्फी जावेद, सॉरी उर्फी जावेद, और काम है इनका गंगी बनाना। तो आइए देखते हैं इनकी वीडियो। आपने तो फैशन की माँ ही चोद दी। मैं एक दिन कपड़े ही नहीं पहनूंगी, बात ही खत्म हो गई। वाह वाह क्या विचार है। फिर इंसानों का क्या होगा, इसे देख के कहीं भी शक्तिमान खड़ा हो जाएगा और फिर माहौल कुछ ऐसा होगा।